हेलो गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। तो आज मैं बनाऊंगी एक स्लाइम। वो ब्लू कलर की है। कौन सी कलर की करूँ? पहले डेटॉल लगाए। अभी शुरू करें। पहले ग्लू लगाए, पहले ग्लू लगाए, फिर एक्टिवेटर, फिर अभी कलर चूज़ करना है। मुझे पर्पल चूज़ करना, फिर भी मैंने ब्लू ही चूज़ कर दिया। अभी इसको मिक्स करना है, वो भी अच्छे से। और ये जब तक नहीं चिपका वो ग्लू है ना, वो जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक मिक्स करते रहना है। और उसके बाद बन जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि मुझे बीड्स लगाना चाहिए, पर एक दिन मैंने ट्राई किया था ना, तब वो बीड्स निकल गया था। तो ये रही मेरी स्लाइम। बाय।